गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू करंट अफेयर जोन। आज है 27 जनवरी और 27 जनवरी 2020 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनेंगे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। करंट अफेयर के सारे ही क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। साथ ही साथ आज की वीडियो में एक खास बात कि क्वेश्चन ऑफ द डे में जो प्रैक्टिस क्वेश्चन रखे जाते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे में, उसमें 4 क्वेश्चन रखे गए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है। एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वहाँ से, तो आप उन क्वेश्चन को लगाएं। अगर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है तो आप 1 सेकंड में एग्जाम में क्वेश्चन कर सकेंगे। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें। चैनल को सब्सक्राइब करने से मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है चैनल को, इसलिए सब्सक्राइब कर दिया करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर। 71वें गणतंत्र दिवस की परेड में किस केंद्रीय बल की महिला टुकड़ी ने पहली बार परेड में स्टंट किया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है क्योंकि कल ही हमने 71वां गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट किया था, तो उसमें केंद्रीय बल की महिला टुकड़ी ने पहली बार स्टंट किया है। तो वो महिला टुकड़ी है सीआरपीएफ की, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। केंद्रीय बल की जो महिला टुकड़ी है इसने पहली बार स्टंट किया। बात करें जो गणतंत्र दिवस था इस पर परेड हुई थी, इसमें टोटल 16 राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों ने भाग लिया था और जो 6 मंत्रालय हैं उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था। और इसकी खास बात ये थी कि जो जम्मू कश्मीर है वो जो पहले राज्य के क्षेत्र से झांकी दिया करता था, वो 71वें गणतंत्र दिवस पर केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर झांकी में प्रस्तुत किया गया। एक क्वेश्चन और बनेगा कि जो 71वां गणतंत्र दिवस था इसमें पहली बार किस जो संस्थान है या संगठन है उसने पार्टिसिपेट किया था? तो पहली बार पार्टिसिपेट किया था एनडीआरएफ ने, नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स। जो आपदा प्रबंधन का क्षेत्र होता है एनडीआरएफ, उसने पार्टिसिपेट किया था। तो ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं। एक क्वेश्चन और बन सकता है एनटीपीसी या ग्रुप डी में कि सबसे पहला गणतंत्र दिवस कब मनाया गया? तो सबसे पहला गणतंत्र दिवस मनाया गया 1950 को, जिस दिन हमारा संविधान लागू किया गया था। और वर्तमान में कौन सा गणतंत्र दिवस है? तो यह है 71वें क्रम का गणतंत्र दिवस। अब बात हो रही है सीआरपीएफ की, तो ये सीआरपीएफ है, ये किसके अंडर में आता है? तो आपको नाम से पता चल रहा होगा, केंद्रीय बल, इसका नाम है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। तो ये किसके अंडर में आता है? ये आता है गृह मंत्रालय के अंडर में। इसकी स्थापना हुई थी 27 जुलाई 1939 को, 1939 को। इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। इसके जो महानिदेशक हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चेंज हो चुके हैं। इसके महानिदेशक हैं एपी माहेश्वरी। राजीव राय भटनागर जो हट चुके थे, सेवानिवृत्त हो चुके थे, रिटायर हो चुके थे, उसकी जगह आईटीबीपी के जो महानिदेशक थे एसएस देसवाल, उनको अतिरिक्त कार्यभार संभाला था सीआरपीएफ का। लेकिन वर्तमान में महानिदेशक कौन है? एपी माहेश्वरी। और जो राजीव राय भटनागर थे वो कश्मीर के जो राज्यपाल हैं उनके सलाहकार बन गए हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन गलती ना करें, राजीव राय भटनागर नहीं है, वर्तमान में है एपी माहेश्वरी। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें। पूर्वोत्तर भारत के किस राज्य में नवाचार महोत्सव का शुभारंभ किया जाएगा? तो पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है अरुणाचल प्रदेश, इसमें नवाचार महोत्सव का शुभारंभ किया जाएगा। और इस शुभारंभ में उन व्यक्तियों को सम्मानित किया जाएगा जिन्होंने देश के लिए या फिर जो संसाधन होते हैं उनको विकास करने के लिए काफ़ी अहम रोल निभाया है। बात हो रही है अरुणाचल प्रदेश की, तो नाम अरुणाचल क्यों पड़ा इसका? क्योंकि जो सूर्य निकलता है भारत में सबसे पहले वो कहाँ निकलता है? अरुणाचल प्रदेश में, इसलिए नाम पड़ा इसका अरुणाचल प्रदेश। बात करें अरुणाचल प्रदेश की राजधानी की, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। अरुणाचल प्रदेश की राज्यपाल हैं ज्योति प्रसाद खोवा। और कुछ अरुणाचल प्रदेश के कुछ जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं जो एग्जाम में बनते हैं। 2016 में एनटीपीसी में पूछा गया था कि तवांग मठ कहाँ स्थित है? तो तवांग मठ स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। ये 3 या 4 शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन था, इसलिए आप इस चीज़ को याद रखें। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और बनता है अरुणाचल प्रदेश से कि बूरी बूट योलो त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो बूरी बूट योलो त्यौहार मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। साथ ही साथ
एक क्वेश्चन और बनता है कि नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो नामदफा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। एक क्वेश्चन और बनता है कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है अरुणाचल प्रदेश का, और अरुणाचल प्रदेश के जिला दिबांग का। तो इस चीज़ को आप याद रखें। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और बनता है कि दिबांग बांध या फिर रंगनादी बांध, ये दोनों बांध है, ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। और दर्रों से अगर क्वेश्चन बने, जो पासेज होते हैं उससे क्वेश्चन बनता है, तो वो बनता है बोमडीला, यांग्याप, दीफू और पांगसांड दर्रा। आपने बोमडीला, यांग्याप और दीफू दर्रा तो सुना होगा, लेकिन आज आप एक और नया दर्रा याद करें, पांगसांड दर्रा। ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। तो ये सारी बात हुई अरुणाचल प्रदेश की। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक किया करें। जहाँ भी आपको लगे, जिस भी पॉइंट पे आपको लगे कि हमने कुछ नई चीज़ सोची है, तो उस समय लाइक किया करें। जो ये नवाचार महोत्सव है, ये राष्ट्रीय नवाचार फाउंडेशन के सहयोग से बनाया जा रहा है, और ये ईटानगर के विज्ञान केंद्र में शुरुआत की जाएगी इसकी। साथ ही साथ बता दें कि जो इसका कार्यक्रम है ये कौन आयोजित करेगा? तो ये करेगा स्टेट काउंसिल फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जो सहयोग से करेगा राष्ट्रीय नवाचार फाउंडेशन के सहयोग से। तो इस चीज़ को भी आप याद रखें। केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्रालय ने केंद्र शासित प्रदेश को 6वीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव पेश किया। तो केंद्र जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने किस केंद्र शासित प्रदेश को 6वीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव पेश किया? ये प्रस्ताव पेश किया है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के लिए। बात करें केंद्रीय जनजाति मामलों के जो मंत्रालय के अध्यक्ष हैं, वो हैं अर्जुन मुंडा। जो मंत्रालय संभाल रहे हैं वो है अर्जुन मुंडा। इन्होंने एक प्रस्ताव पेश किया है जिसमें बताया गया है कि जो 6वीं अनुसूची है, संविधान में 12 अनुसूची हैं, पहले थी 8, वर्तमान में है 12। तो जो 6वीं अनुसूची है उसमें 4 राज्य शामिल हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। इनका क्रम आप याद रखें, ये चारों एग्जाम में बनते हैं क्वेश्चन। इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है कि 6वीं अनुसूची में निम्न में से कौन सा राज्य नहीं है, तो 3 दे देगा लेकिन 1 अन्य देगा। तो आप जो 6वीं अनुसूची के राज्य हैं उनको आप याद करें, इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में आपको टफ लगेगा। तो 6वीं अनुसूची में 4 राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इन्होंने प्रस्ताव पेश किया है कि जो लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है उसको भी 6वीं अनुसूची में डाला जाए, क्योंकि जो 6वीं अनुसूची के 4 राज्य हैं इनको विशेष प्रावधान दिया गया है। जैसे जम्मू कश्मीर को धारा 370 दिया गया था, उसी तरह जो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम ये ट्राइब्यूनल एरियाज हैं, जनजातीय क्षेत्र हैं, इसलिए इनको विशेष प्रावधान, स्पेशल प्रोविज़न दे रखे हैं। तो जो केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने एक प्रस्ताव पेश किया कि लद्दाख को भी इसमें शामिल किया जाए। और केंद्रीय जनजातीय मामलों के जो मंत्री हैं वो हैं अर्जुन मुंडा। ये झारखंड से सांसद हैं, और वर्तमान के करंट अफेयर से अगर इनको जोड़ें तो ये हैं तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष। जो वर्तमान में तीरंदाजी संघ है भारत का, उसके अध्यक्ष हैं अर्जुन मुंडा। अब बात हो रही है लद्दाख की, तो लद्दाख काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है वर्तमान स्थिति में। लद्दाख के पहले उपराज्यपाल कौन बने हैं? राधा किशन माथुर। एग्जाम में अगर आर के माथुर आए तो कंफ्यूज ना हो, राधा किशन माथुर या फिर आर के माथुर। और जम्मू कश्मीर के कौन बने हैं? तो जम्मू कश्मीर के बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू और गिरीश चंद्र चतुर्वेदी में भी कंफ्यूज ना हो। गिरीश चंद्र मुर्मू बने हैं पहले उपराज्यपाल, और जिनके सलाहकार नियुक्त किए गए हैं सीआरपीएफ के पूर्व महानिदेशक राजीव राय भटनागर। और जम्मू कश्मीर से एक चीज़ और आप याद रखें कि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये स्थित है जम्मू कश्मीर में। और सलीम अली बर्ड सेंचुरी ये कहाँ स्थित है? गोवा में। दोनों में कंफ्यूज ना हो। और एक क्वेश्चन एग्जाम में बनता है कि डल झील कहाँ स्थित है? तो डल झील कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में। तो ये सारे फैक्ट्स हैं, ये भी आप साथ के साथ कवर करते चलें। किस मंत्रालय ने सेल सर्विस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो हाल ही में सेल सर्विस स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड सर्विस पोर्टल को लॉन्च किया है पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस व इस्पात मंत्रालय, जो वर्तमान में किसके पास है? धर्मेंद्र प्रधान के पास।
तो इस चीज़ को आप याद रखें, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो धर्मेंद्र प्रधान है, इनके पास है पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस तथा इस्पात मंत्री। धर्मेंद्र प्रधान है इस्पात मंत्री और पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्री। जिस तरह से स्मृति ईरानी है, 2016 के एनटीपीसी में पूछा गया था कि कपड़ा मंत्रालय किसके पास है, तो कपड़ा मंत्रालय वर्तमान में भी स्मृति ईरानी के पास है। साथ ही साथ एक और मंत्रालय इनके पास है, महिला व बाल विकास मंत्रालय। तो दो दो मंत्रालय हैं, उनको आप याद किया करें, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। बात करें सेल सर्विस की, तो जो सेल है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, इसकी स्थापना हुई थी 19 जनवरी 1954 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। इसके जो अध्यक्ष हैं वो है अनिल कुमार चौधरी। इस चीज़ को आप याद रखें। और सेल की फुल फॉर्म भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को भी आप याद रखें। भारत के किस स्टील कंपनी को ग्लोबल लाइफटाइम नेटवर्क में प्रवेश के लिए विश्व आर्थिक मंच द्वारा सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में टाटा स्टील कलिंग नगर को ग्लोबल लाइफटाइम नेटवर्क में प्रवेश के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा सम्मानित किया गया है। बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो हमने कुछ समय पहले डिस्कस किया था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 50वीं बैठक आयोजित की जा रही है। कहाँ की जा रही है? दावोस में। दावोस कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। तो वहाँ पर टाटा स्टील कलिंग नगर को एक इनका क्राइटेरिया होता है कि आपका जो आउटकम है, आपका जो टर्नओवर है वो कितना ज़्यादा है। तो इस कारण इनको ग्लोबल लाइफटाइम नेटवर्क में प्रवेश करने के लिए सम्मानित किया गया है। बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो इसकी स्थापना हुई थी जनवरी 1971 में। इसके जो संस्थापक हैं वो हैं क्लाउस श्वाब। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कोलोग्नी, स्विट्जरलैंड। इस चीज़ को आप याद रखें, हेडक्वार्टर और संस्थापक, क्योंकि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम काफ़ी चर्चा में है। और जो भारत ने सीएए नागरिकता कानून जो लाए हैं, नागरिकता संशोधन कानून, उसके खिलाफ टिप्पणी भी करी है, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। बात करें स्विट्जरलैंड की, तो स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न। और टाटा स्टील कलिंग नगर, जो टाटा स्टील है, इसके सीईओ और एमडी हैं टीवी नरेंद्रम, जिनको ये अवार्ड मिला है। तो इस चीज़ को भी आप याद रखें। किस बैंक द्वारा पायनियर बैंकिंग नामक संपत्ति प्रबंधन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? तो हाल ही में इंडसइंड बैंक द्वारा पायनियर बैंकिंग नामक संपत्ति प्रबंधन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया। और ये प्लेटफॉर्म है क्या? तो जो अमीर या फिर जिनके पास ज़्यादा पैसा है उनके लिए इस बैंक ने ये जो प्लेटफॉर्म है इसको लॉन्च किया है, ताकि उनको उत्कृष्ट सेवाएं मिल सके। अब बात हो रही है इंडसइंड बैंक की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1994 में। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं वह हैं रमेश सोपती। और एक चीज़ और आप याद रखें कि वर्तमान में इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं वो है रमेश सोपती, लेकिन इनका कार्यकाल कब तक है? मार्च 2020 तक। और मार्च 2020 के बाद इसके कार्यकाल किसके पास आएगा? तो वो आएगा सुमन कठपालिया के पास। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए, अगर मार्च में अगर आपका एनटीपीसी हो और उस समय अगर ये सेवानिवृत्त हो जाएं, तो उस समय सुमन कठपालिया इसकी एमडी एंड सीईओ होंगी। तो इस चीज़ को आप याद रखें। दक्षिण एशिया के चुनाव प्रबंधन निकायों के फोरम की 10वीं बैठक का आयोजन कहाँ होगा? तो दक्षिण एशिया के चुनाव प्रबंधन निकायों के फोरम की 10वीं बैठक का आयोजन होगा हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में। इस चीज़ को आप याद रखें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका जो आयोजन किया जाएगा वो आयोजन किया जाएगा भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा, और इसकी अध्यक्षता भी भारतीय निर्वाचन आयोग करेगा। इसकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है इसकी थीम। इसकी थीम है स्ट्रेंथनिंग इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी। बात करें जो निकाय है, चुनाव प्रबंधन निकाय, ये 2012 में सार्क जो देश हैं के चुनाव प्रबंधन निकायों द्वारा दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी। इसकी शॉर्ट फॉर्म है फैमबोसा, जिसकी फुल फॉर्म है फोरम ऑफ द इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज ऑफ साउथ एशिया। फोरम ऑफ द इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज ऑफ साउथ एशिया। तो इसकी वार्षिक बैठक है 10वीं। इनका क्रम भी आप याद करते चलें, 10वीं वार्षिक बैठक है जिसका आयोजन किया जाएगा नई दिल्ली में। तो इस चीज़ को आप याद रखें।
और नई दिल्ली वर्तमान में भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि नई दिल्ली में विधानसभा चुनाव होंगे 70 सीटों पर। आप इनकी सीटें भी याद रखें, 70 सीटों पर चुनाव होगा, जिसमें मतदान होगा 8 फरवरी को और इसका रिजल्ट आएगा 11 फरवरी को। तो इस चीज़ को आप याद रखें। जनवरी 2020 में ओडिशा के पास समुद्र तल में किस जीव की नई प्रजाति की खोज की गई है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अगर आपने प्रीवियस ईयर अगर गवर्नमेंट का एग्जाम दिया है तो इस तरह के क्वेश्चन आपने जरूर देखे होंगे, तब आपको लगा होगा कि ये करंट अफेयर में आता है। अब पता चलेगा आपको कि करंट अफेयर में इस तरह के क्वेश्चन भी डिस्कस किए जाते हैं। तो ओडिशा के पास समुद्र तट में एक नई जीव की प्रजाति की खोज की गई है। तो ये जीव की प्रजाति है मछली की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और इसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जो इसको खोजा है वो खोजा है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। और इसका जो नामकरण रखा गया है वो रखा गया है जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के निदेशक हैं कैलाश चंद्र, उनके नाम पर रखा गया है, ऑफिचमस कैलाश चंद्रई। और ये जो ऑफिचस है ये वर्ग की खोजी गई 8वीं प्रजाति है। तो इस चीज़ को आप याद रखें। इसका नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में नाम पूछ सकता है। तो नाम कैलाश चंद्र के नाम पर रखा गया है, ऑफिचस कैलाश चंद्रई। तो इस चीज़ को आप याद रखें। सैमसंग इंडिया के नए प्रबंधक निदेशक मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बने हैं? तो सैमसंग इंडिया जो भारत में सैमसंग का वो है सैमसंग इंडिया, उसके नए एमडी बने हैं केंग कोंग। नाम काफ़ी अटपटा है, केंग कोंग। और ये किसका स्थान लेंगे? तो ये लेंगे स्थान HC होंग का। इस चीज़ को आप याद रखें। बात करें सैमसंग की, तो सैमसंग कहाँ की कंपनी है? तो सैमसंग है दक्षिण कोरिया की कंपनी। इस चीज़ को आप याद रखें। एग्जाम में इस तरह की क्वेश्चन भी बनता है कि सैमसंग किस देश की कंपनी है? तो सैमसंग है दक्षिण कोरिया की कंपनी। और एक चीज़ और आप याद रखें कि 2017 तक स्मार्टफोन के जो स्क्रीन बनाने में सबसे ज़्यादा फ़ोन जो बिकते हैं 2017 तक, वो सबसे ज़्यादा फ़ोन बिके थे सैमसंग के। तो उसमें रिकॉर्ड बनाया था इसने भारत में। तो इस चीज़ को भी आप याद रखें। किस राज्य के पर्यटन विभाग को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा ग्लोबल डेस्टिनेशन अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? तो पर्यटन विभाग जो कि केरल का है, इसको संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन UNWTO द्वारा ग्लोबल डेस्टिनेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब बात हो रही है केरल की। तो केरल के बारे में हम कुछ फैक्ट्स याद रखेंगे, ध्यान से सुनना उसको। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन। केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान को याद रखें, वर्तमान में करंट अफेयर में काफ़ी इम्पोर्टेंट थे ये, क्योंकि ये एक जगह स्पीच दे रहे थे नागरिकता संशोधन अधिनियम पर, जहाँ पर इतिहासकार डॉक्टर हबीब ने इनका माइक छीन लिया। इनके जो सिक्योरिटी गार्ड थे उनके कपड़े भी फाड़ दिए थे। तो इस चीज़ को आप याद रखें। अब बात हो रही है केरल की। तो केरल से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो पेरियार बांध है वो कहाँ स्थित है? तो पेरियार बांध स्थित है केरल पे। और किस नदी पर है? तो पेरियार नदी पर स्थित है पेरियार बांध। बात करें दर्रों की, तो केरल में एक दर्रा है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केरल में दर्रा है पाल, जिसको पलक्कड़ दर्रा भी कहा जाता है। और एक क्वेश्चन इस पलक्कड़ दर्रे से कैसा पूछा जाता है कि जो पलक्कड़ दर्रा है ये किन दो राज्यों के मध्य है? तो ये है केरल और तमिलनाडु के मध्य, साथ ही साथ नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में स्थित है ये। तो इस चीज़ को आप याद रखें। एक क्वेश्चन और बनता है कि सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य का है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात है केरल राज्य का। 1000 महिलाओं पर 1000 पुरुषों पर 949 महिलाएं। तो इस चीज़ को आप याद रखें। साथ ही साथ राष्ट्रीय उद्यान से भी क्वेश्चन बनता है। जो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है केरल में। साथ ही साथ साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? केरल में। इराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान ये भी केरल में स्थित है। करंट अफेयर से जोड़ें तो हाथी पुनर्वास केंद्र, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। हाथी पुनर्वास केंद्र, जो पहला हाथी पुनर्वास केंद्र है ये कहाँ स्थापित किया गया? केरल में। और केरल में कहाँ? कोट्टूर में। तो इस चीज़ को आप याद रखें। एक क्वेश्चन और बनता है कि ओणम जो त्यौहार है ओणम ये कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है केरल में।
और वर्तमान के करंट अफेयर से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि नागरिकता जो संशोधन अधिनियम है CAA, इसके खिलाफ प्रस्ताव पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो वो है केरल। तो इस चीज़ को आप याद रखें। ये सारी बात हुई केरल की। जो ये ग्लोबल डेस्टिनेशन अवार्ड है, इसका जो अवार्ड का फुल नेम है वो एक बार मैं बता दूं आपको, इमर्जिंग ग्लोबल डेस्टिनेशन इन द एक्सेसिबल डेस्टिनेशन अवार्ड। तो ये इसका फुल नेम है। और इसकी जो घोषणा करी है, ये करी है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा। इसकी स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1974 को। इसका जो मुख्यालय है वो है मैड्रिड, स्पेन में। और जब बात आती है मैड्रिड, स्पेन की, तो एक चीज़ और आप याद रखें कि जो 2019 का COP25 हुआ था, जलवायु शिखर सम्मेलन, वो कहाँ हुआ था, मैड्रिड, स्पेन में। तो इस चीज़ को आप याद रखें। और केरल से एक चीज़ और आप याद रखें कि केरल द्वारा एक घोषणा करी गई थी कि 2021 तक सभी पर्यटन स्थल को दिव्यांग लोगों के अनुकूल बनाने के लिए एक बैरियर फ्री टूरिज्म प्रोजेक्ट केरल ने स्टार्ट किया है। आपने देखा होगा कि कई कई पर्यटक स्थल ऐसे होते हैं जहाँ पर जो स्टेयर्स होती हैं, सीढ़ियाँ होती हैं, वहाँ पे दिव्यांगों को चढ़ने में काफ़ी परेशानी होती है। तो अब केरल ने क्या करा है कि जो पर्यटन स्थल है वहाँ पे एक जो बेंच होती है, आपने देखा होगा कि जिस पे व्हीलचेयर आसानी से ली जा सकती है, तो वो बैरियर फ्री टूरिज्म प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाई जाएगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये केरल के बारे में बात करी है हमने। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लग रहा है या हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और आपको वीडियो कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर फीडबैक दिया करें। एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत भारत पर्व 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत भारत पर्व 2020 का आयोजन किया जाएगा हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में। और ये कार्यक्रम है, ये स्टार्ट हो चुका है 26 जनवरी से, और ये कब तक चलेगा, 31 जनवरी को। और कहाँ चल रहा है, लाल किले में। जो लाल किला है दिल्ली का, वहाँ पे आयोजित किया जा रहा है। और ये क्यों किया जाता है, तो भारतीय जो संस्कृति है उसको बढ़ावा मिल सके, और जो वहाँ पर जो स्कूल के बच्चे आ रहे हैं उसमें देशभक्ति की भावनाएं जागृत हों, इसलिए कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। नई दिल्ली में एक क्वेश्चन और आप याद रखें कि नई दिल्ली के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। मुख्यमंत्री का चुनाव होगा तो मुख्यमंत्री तो पता नहीं बाद में बदलेंगे कि नहीं, लेकिन वर्तमान में जो उपराज्यपाल हैं वो हैं अनिल बैजल। अब बात करें क्वेश्चन ऑफ द डे की, तो क्वेश्चन ऑफ द डे में हम आज की वीडियो में 4 क्वेश्चन रखे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा है। सूरजकुंड क्राफ्ट मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है, तो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आयोजित किया जाता है हरियाणा में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज़ को आप याद रखें। दूसरा क्वेश्चन है गोरुमारा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, तो गोरुमारा नेशनल पार्क स्थित है पश्चिम बंगाल में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पश्चिम बंगाल की बात करें तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। और कोलकाता से एक चीज़ और आप याद रखें कि कोलकाता की जो पुलिस है उसने बोंदू ऐप के संस्करण में एक पैनिक बटन और डाला है, इस चीज़ को आप याद रखें। वृंदावन उद्यान कहाँ स्थित है, ये टॉप मोस्ट क्वेश्चन में से एक है। नाम से आप कंफ्यूज हो जाएंगे। वृंदावन उद्यान आप गलती से लगा देंगे यूपी में, क्योंकि आपको पता होगा वृंदावन कहाँ है, यूपी में, लेकिन वृंदावन उद्यान है मैसूर में, और मैसूर कहाँ है, कर्नाटक में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लें। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और बनता है कि मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में स्थित है, तो मीनाक्षी मंदिर स्थित है मदुरै में, और मदुरै कहाँ है, तमिलनाडु में। और अगर इससे थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बनाना चाहे तो मदुरै जो मीनाक्षी मंदिर है वो किसके तट पर है, तो वो है वेगई नदी के तट पर। कहाँ पर, मदुरै, तमिलनाडु में। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो का कंटेंट आपको हेल्पफुल लगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ फीडबैक ज़रूर दें अपना। आपके फीडबैक की हमें हमेशा ज़रूरत रहेगी। आप अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें, और अपने दोस्तों तक भी बताएं, क्योंकि चैनल नया है, इसको सपोर्ट और मोटिवेशन की ज़रूरत है, इसलिए अपने दोस्तों तक भी बताएं। और जो अभी आपका व्हाट्सएप या फेसबुक ग्रुप है या फिर टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें वीडियो को शेयर जरूर किया करें, ताकि और भी बच्चों को इसका लाभ प्राप्त हो सके। धन्यवाद। जय हिंद।